हेलो चिल्ड्रन, गुड मॉर्निंग। जूनियर केजी बेटा, अभी तक आप लोगों ने वोवेल ए पढ़ा है, ठीक है। आज से आपका स्टार्ट होता है वर्ड्स विद वोवेल साउंड ई। आपका वीडियो नंबर है 16, ठीक है। ये भी मैं आज आपको बुक रीडिंग करवाने जा रही हूँ, ठीक है। लेट्स स्टार्ट। बी ई डी, बेड। बेड मीन्स पलंग। बेटा पलंग सबको पता है, सब लोग पलंग पे ही सोते हो, है ना। तो बेड सबको पता है। तो स्पेलिंग बेटा आप लोग लाउडली बोल बोल कर पढ़िएगा ताकि आपको लर्न भी होता जाए, क्योंकि मैं अगर 5 साउंड्स ऑफ वोवेल ई दूंगी तो आपको कॉपी पर रीड भी करना पड़ेगा, ठीक है। रीड भी करना पड़ेगा और राइट भी करना पड़ेगा, लिखना भी पड़ेगा और बोलना भी पड़ेगा। नेक्स्ट है HEN, हैन। हैन मीन्स क्या होती है? मुर्गी। NET, नेट। नेट मीन्स जाल। बेटा मैं आपको हिंदी भी साथ के साथ बता रही हूँ, क्योंकि क्लास वर्क में रहते थे तो आप देख लेते थे तो खुद आप लोग लाउडली बोलते थे। जब मैं पूछती थी कि RED क्या होता है बेटा, तो आप बोलते थे रेड। लेकिन अभी आप घर में हो, नहीं हमारे तक आवाज़ आ रही है, तो इसीलिए मैं आपको हिंदी भी बताते चल रही हूँ। RED, रेड। रेड मीन्स लाल। MEN, मैन। मैन मीन्स आदमी। PET, पैट। पैट मीन्स क्या होता है? यहाँ आपको डॉग दिखाई दे रहा है, लेकिन पैट मीन्स होता है पालतू। तो कुत्ते को हम लोग घर में पालते हैं ना, तो ये क्या हो गया? पैट हो गया, ओके। नेक्स्ट है FED, फेड। ये देखिए एक लेडीज है और एक छोटा सा बच्चा है, तो ये बच्चे को क्या कर रही हैं? खिला रही हैं गोद में लेके। तो फेड मीन्स क्या होता है? खिलाना। PEN, पेन। पेन मीन्स कलम। JET, जेट। जेट मीन्स क्या होता है? विमान। नेक्स्ट है TOM, टॉम। IS is on the bed, टॉम बिस्तर पर है। ये मैं रीड एंड राइट भी साथ के साथ करवा दूंगी, ताकि कल मुझे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको एक्सरसाइज कराऊंगी, ओके। इसीलिए मैं आज आपको ये पेज की भी रीडिंग करा देती हूँ, पेज नंबर 14 की और पेज नंबर 15 की, दोनों की रीडिंग आज मैं कंप्लीट करा देती हूँ। तो नेक्स्ट है HIS, हिज। हिज मीन्स क्या होता है? उसके। SHOES, शूज। ये शूज बच्चा पहना है ना। ARE, आर मीन्स है। RED, रेड। रेड मीन्स लाल। तो उसने कौन से कलर के शूज पहने हैं? रेड कलर के शूज पहने हैं। HE मीन्स वह। HAS, हैज, उसके पास। पेन, यानी उसके पास एक क्या है? उसके बेड पे क्या रखी है? पेन रखी है। ही, HE, FED, फैड। THE, द। HEN, हैन। अभी मैंने बेटा फैड मीन्स क्या बताया है आपको? खिलाना। मतलब जैसे बेबी को खिलाते हैं, वैसे इस बच्चे ने किसको ले रखा है? मुर्गी को ले रखा है, और उसे क्या कर रहा है? गोद में लेकर खिला रहा है, यानी प्यार कर रहा है। नेक्स्ट है ही, HE, ही हैज़ अ पेट, यानी उसके पास क्या है? एक पालतू जानवर है। मुर्गी उसकी क्या है? ये डॉग है ना, तो ये क्या है? मैंने अभी यहाँ पेट मीन्स क्या बताया है? पालतू। तो ये कुत्ता उसका पालतू जानवर है। नेक्स्ट द पेट, THE, द। PET, पेट इज वेट, यानी ये देखिए डॉग के पास पानी गिरा हुआ है ना, तो ये क्या हुआ है? गीला हुआ पड़ा है। वेट मीन्स क्या होता है? गीला। तो
जो पालतू जानवर है वो क्या है, गीला है। तो ये आपकी बुक रीडिंग पेज नंबर 14 और पेज नंबर 15 की कंप्लीट हुई। कल नेक्स्ट वीडियो में हम आपको इसकी एक्सरसाइज कराएंगे। ओके बच्चों, घर में रहो, सेफ रहो, सुरक्षित रहो।